अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू काज़मी हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। उम्मीद करता हूं कि अल्लाह के फजल करम से आप सब खैरियत से होंगे। नज़ला जुकाम, सीने की जकड़न, खांसी और बलगम का आसान घरेलू इलाज। नाजरीन, सर्दी के मौसम में छाती का जकड़ जाना, खांसी का होना और बलगम का पैदा होना आम सी बात है, लेकिन आजकल की चिकनाई वाली गजाओं और फिजा में आलूगी की वजह से गर्मी में भी खांसी वगैरह हो जाना मामूल की बात है और हम इससे निजात के लिए महंगी अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आज हम आपको एक आसान आजमूदार घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं। नाजरीन, ये हमारा आजमूदा नुस्खा है। इस नुस्खे को आप घर पर खुद ही तैयार करेंगे और इस कफ सिरप का तैयार करना नहायत ही आसान है। इसके चंद दिन के मुसलसल इस्तेमाल करने के बाद आप खांसी और बलगम, नजला, जुकाम और सीने की जकड़न वगैरह से निजात हासिल कर सकते हैं। नाजरीन, इस नुस्खा में घर में आम इस्तेमाल होने वाली अशिया से कफ सिरप तैयार होता है। अज्जा नोट फरमा लें: खालिस शहद 20 ग्राम, खालिस जैतून का तेल 10 ग्राम, लीमू का रस 1 खाने का चम्मच। तरकीब तैयारी नोट फरमा लें: तमाम अज्जा को सास पैन में हल्की आंच पर 5 मिनट तक पकाएं और साथ साथ चम्मच हिलाते रहें ताकि तमाम अज्जा अच्छी तरह यकजान होकर शरबत की शक्ल तैयार कर लें। अब इसको किसी शीशे की बोतल में महफूज कर लें। तरीका इस्तेमाल नोट फरमाएं। नाजरीन, 1 चाय का चम्मच हर 3 घंटे बाद इस्तेमाल करना है। नोट: 1 साल से कम उम्र बच्चों को ये शरबत इस्तेमाल मत करवाएं। नाजरीन, ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको हमारी काविशें, हमारे नुस्खा अच्छे लग रहे हैं तो बराए मेहरबानी हमारे वीडियो को ज्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। अगले नुस्खे तक इजाजत दें। अल्लाह हम सब की जायज हाजतें पूरी करे और अल्लाह हमको हर गम, दुख, तकलीफ और बीमारी से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन।